नमस्कार जय जगन्नाथ मु कुलमणि आपण देखुछंत गाउलिया फार्मिंग ओडिशा यूट्यूब चैनल। वीडियोटी भल लागिले लाइक करंतु सब्सक्राइब करंतु। घर को आनी
थाक थाक करी सजाड़ी रखिबा जेमती वर्षा दाउर रक्षा हो पारिबो ता थाक थाक करी रखा जीवो। आनी सारिला परे बलद साहाय्य रे किबा ट्रैक्टर पावर टिलर जहाँ जेमिति सुविधा ताकू मड़ाई धान बाहर करवा। पाल गुड़ा को गाई बलद खाइबे। बड़का धान गुड़ी को बिकिकी 2 पैसा भी करि परिबा। जो पाल बाहर तार छतु मध्य हुए। या को पैडी थ्रेसर कहती। धान सबू धीरे धीरे कर लगा जाए। सबू धान को एकत्र कर दिया पाल गुड़ाक से पटे फोफाड़ी दिए। तापरे एकत्र कर बस्ता बस्ता करे भरा देकरी घरे रखिबा। बड़का धान को बिकिकी 2 पैसा भी पाइबा। पैडी थ्रेसर द्वारा सफा सफा धान बाहर सबू पाल गुड़िक सियाड़े फोफाड़ी दिए। सब कूड़ा केचरा सबू ता ये फोफाड़ी दिए। यहाँ द्वारा बहुत जल्दी हो जाए।